हेलो जी, गुड इवनिंग। हेलो कर दो। शाइन इधर देखें, बाय कर दो सबको, बाय कर दो। ये है जी शाइन बाबू, अभी इसके कपड़े वगैरह चेंज किए हैं और अब वो अपना ब्लैंकेट खोल रहा है। काका क्या रजनीनी आ गई है। आज शाइन की मेडिसिन भी लेकर आए हैं, इसको बहुत फ्लू हुआ है, फ्लू और कफ। और मेडिसिन भी आपको दिखाती हूँ। चलो हेलो तो करो, हेलो करो, हेलो गोला, गोला हेलो करो, इधर देखो, हेलो सबको हेलो कर दे, बाय कर दो, गोले बाय कर दो, गोला। शाइन इधर देखें, इधर बाय। ये सारा जो प्लांट है ये इस बच्चे ने ख़राब किया हुआ है, इसने सारा जो है निकाल निकाल के इसकी जो थे लीव्स सारी ख़राब कर दी हैं। इधर देखो, बाय करो, बाय कर दो बाबू। बाय करो बिली, बाय। अच्छा जी, अच्छा जी, चलो मैं खिला रही। शाइन बाबू को भूख लगी थी, अभी जो है शाइन बाबू सूजी खा रहा है। सूजी बनाई थी काके के लिए। इधर देखें, मैं खिला रही हूँ बेटा आपको। हेलो बाय कर दो सबको, गोला हेलो कर दो, हेलो। इधर मुझे हेलो करो बाबू, चलो आप ही को हेलो कर दो। हेलो मिठू, ओए बाय बाय, हम जा रहे, बाय बाय। गोला। उसके बाद जी शाम हो चुकी थी, तो शाम में डिनर में शाइन के लिए हमने बनाई थी फ़िश, फिंगर फिश जो है इसको एक पीस बना के दिया था हमने, ताकि इसको जो फ्लू वगैरह हुआ है वो ठीक हो जाए। तो आज फर्स्ट टाइम ही खिलाई थी, शुक्र है इसने बहुत जो है मज़े से खा ली, पसंद आई उसको, शौक़ से खाई उसने। और यहाँ पे कह रही थी मैं ख़ुद खाऊं पकड़ के। वेरी गुड, शाबाश। मजेदार। यम्मी। हॉट तो नहीं है। ये पकड़ो। मेरी बेटी को आपने ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सब्सक्राइब करना है, ताकि मेरी बेटी जो है वो अच्छी सी यूट्यूबर, छोटी सी यूट्यूबर अच्छी वाली बन सके। हेलो फोन कर रही चल आंदी रही हो। वेरी गुड बेबी, आप खाओ। शाइन सो गई थी फिर यहाँ पर, और इसको मेडिसिन पिलाई थी, फ्लू बहुत ज़्यादा था, थोड़ा सा नेबुलाइज किया और बाद में ये सो गई थी फिर। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गॉड ब्लेस यू।